एक दिल्ली पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, एक बार देखते हैं। इन दिस टूल किट विच वॉज अपलोडेड ऑन वन ऑफ द हैंडल बाय वन ऑफ द हैंडल्स ऑन ए पर्टिकुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। नाउ दिस इज ऑल्सो इन द पब्लिक डोमेन, मेनी ऑफ यू आर अवेयर ऑफ दिस पर्टिकुलर थिंग। इट इज ऑल्सो बींग mentioned by a lot of media houses. I've also seen some of the television channels which have mentioned about this. But what is important here is that the action plan which has been delineated in this particular toolkit, if you go by the unfolding of events, including the violence of the 26th January, it reveals a copycat execution of the action plan. Now that is something which is a matter of concern for Delhi Police. It definitely, the intention of the creators of this toolkit is to create disharmony amongst various social, religious and cultural groups and also encourage disaffection and ill will against Government of India. It also aims at, and it says so, waging social, cultural and economic war against Government of India. Now this particular toolkit has come to our notice, and taking cognizance of this toolkit, Delhi Police has registered a case under section 124A, 153A, 153 and 120B IPC. That means spreading disaffection against Government of India and also creating disharmony amongst various social, cultural and religious groups. 120B for a planned conspiracy to execute such a plan. Now, we have handed over, after registration of this case, we have handed over the investigation to the cyber cell, and which will be conducting further investigation into the case. So I once again mentioned the section. It is 124A IPC, which is basically spreading disaffection against the Government of India. It's regarding sedition. And 153A is promoting ill will and hatred amongst various communities on social, cultural and religious grounds. Same is 153. And 120B is for criminal conspiracy to wage such a, give shape to such a plan. So we have not named anybody in the FIR. It is only against the creators of the toolkit, which is a matter of investigation, and Delhi Police will be investigating that case. See, you people are aware of that, so I don't want to name it here. I think most of you are aware of this. Let me first brief the press in Hindi. I think they also want it, and then I'll come back to the question part. Just give me 1 minute. आप सभी को मालूम है दोस्तों कि दिल्ली में फार्मर्स प्रोटेस्ट पिछले कई दिनों से दिल्ली के बॉर्डर्स पे चल रहे हैं। दिल्ली पुलिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का बहुत क्लोज मॉनिटरिंग कर रही है, और जैसा आपको पिछले बार भी बताया था कि इस मॉनिटरिंग के दौरान हम लोगों ने सोशल मीडिया के कुछ 300 से ज़्यादा ऐसे अकाउंट्स आइडेंटिफाई किए हैं जिनका दुरुपयोग किया जा रहा था भारत सरकार के खिलाफ सेंटीमेंट्स एक्सप्रेस करने के लिए, किसान एजिटेशन के नाम पे कम्युनिटीज़ के बीच में डिसफेक्शन स्प्रेड करने के लिए। और इसके बाबत हम लोगों ने किसान जो नेता हैं जो वहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं उनको भी ये बात बताई थी कि कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो इस किसान आंदोलन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और इसी कॉन्टेक्स्ट में दिल्ली पुलिस को सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के कॉन्टेक्स्ट में एक पर्टिकुलर अकाउंट के द्वारा एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया गया जिसका नाम टूलकिट है। उस टूलकिट को एक पर्टिकुलर खालिस्तानी प्रो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन है, इस के द्वारा इसकी ऑथरशिप दिखाई गई है। और इस डॉक्यूमेंट में एक एक्शन प्लान डेलिनेट किया गया है, जिस एक्शन प्लान में ये बताया गया है कि 26 जनवरी के बाद डिजिटल 26 जनवरी और उसके आसपास डिजिटल स्ट्राइक करना है, एक ट्वीट स्टॉर्म करना है 23 जनवरी के ऑनवर्ड्स, एक फिजिकल एक्शन करना है 26 जनवरी को, और फार्मर्स प्रोटेस्ट और जो मार्च 26 जनवरी को होना था उसको या तो ज्वाइन करना है या इसको वॉच करना है,
कैसे ये दिल्ली में प्रवेश करता है और फिर वापस ये बॉर्डर पे जाता है, इसके लिए लोगों को बताया गया था इस टूल किट के माध्यम से। इसको अपलोड किया गया और फिर कुछ दिनों बाद इसको डिलीट भी कर दिया गया, लेकिन ये हमारे संज्ञान में आया है। और अगर आप 26 जनवरी और उसके आसपास के इवेंट्स को देखें तो आपको ये मालूम होगा कि ये बिल्कुल कॉपी कैट, बिल्कुल एग्जीक्यूशन था। जिस तरह का प्लान इस डॉक्यूमेंट में है उसी तरह की एक्टिविटीज़ ग्राउंड पे भी दिखाई देती हैं। तो इसका संज्ञान लेते हुए दिल्ली पुलिस ने जो ऑथर्स हैं टूल किट के उनके खिलाफ एक केस दर्ज किया है, धारा 124A, 153A, 153 और 120B आईपीसी में, जिसका कि इन्वेस्टिगेशन दिल्ली पुलिस की साइबर सेल द्वारा किया जाएगा। और इसमें किसी को भी हम लोगों ने अभी नेम नहीं किया है। ठीक, थैंक यू। तो प्रवीर रंजन स्पेशल सीपी दिल्ली पुलिस, जिन्होंने साफ साफ कहा कि बाकायदा एक ट्वीट किया गया और उसके बाद वो ट्वीट का उन्होंने ऑथराइजेशन भी बताया, जो जी न्यूज लगातार आपको बता रहा है कि उसमें बाकायदा एक डॉक्यूमेंट, एक ब्रोशर जो है अपलोड किया गया, जिसमें एग्जैक्ट जो है कृषि आंदोलन, किसानों के आंदोलन के नाम पर उसको कैसे कैसे इंस्टिगेट करना है, कब डिजिटल स्ट्राइक करनी है, कब फिजिकल स्ट्राइक करनी है, उसके बारे में लिखा गया था और बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही हुआ है। और कल जी न्यूज ने डीएनए में बाकायदा इसका खुलासा किया था कि ग्रेटा टेनबर्ग ने किस तरीके से उस ट्वीट को डिलीट कर दिया था, लेकिन तब तक वो एक्सपोज हो चुका था। तब तक हमने ये देखिए, ये उसी का ये जी न्यूज एक्सक्लूसिव आप जो देख रहे हैं, ये पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन वाला ग्लोबल डे ऑफ एक्शन, ये देखिए हमने आपको टाइमलाइन दिखाई थी, वो जो बाकायदा डॉक्यूमेंट अपलोड किया गया था जी न्यूज के पास, बाकायदा उसकी कॉपी थी जिसमें हमने दिखाया था। कल डीएनए में आपने एनालिसिस देखा होगा किस तरीके से हमने बताया था, कैसे लिखा था, ये देखिए कि 3 जनवरी को क्या करना है, 8 जनवरी को क्या करना है, 10 जनवरी को क्या करना है, 20 जनवरी को क्या होगा और ये 26 जनवरी प्रोटेस्ट डे, यानी जिसका जिक्र अभी प्रवीर रंजन ने भी किया कि फिजिकल स्ट्राइक, यानी उस दिन हिंसा करनी है। और ये एग्जैक्ट जैसा किया गया था अपलोड, कुछ वैसा ही अभी अपलोड हो गया था, किसी तरीके से अब ये कैसे सामने आया ये एक अलग बात है, लेकिन ये अंतर्राष्ट्रीय, इसके पीछे कितनी बड़ी अंतर्राष्ट्रीय साजिश थी कि इसके कहने को किसानों का आंदोलन चल रहा था, लेकिन उसे कैसे चलाया जाएगा, हर दिन कैसे फिक्स किया जाए और क्या डिजिटल स्ट्राइक, और वैसा ही हो रहा था। और दूसरी सबसे बड़ी बात देखिए, वैसा ही हो रहा था। किसान आंदोलन में पैसा लेकर प्रचार करने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय गैंग की एंट्री हो चुकी है। मार्केटिंग कंपनियां अपनी कमाई और भारत की बदनामी के लिए ग्रेटा थनबर्ग और रिहाना जैसे सेलिब्रिटीज का पूरा इस्तेमाल कर रही है। और ये ताकत कितनी बड़ी है और इसकी साजिश कितनी खतरनाक है, इसका पूरा चिट्ठा इस समय मेरे हाथ में। इस डॉक्यूमेंट में 4 और 5 फरवरी को बड़ा ट्विटर अभियान चलाने की बात लिखी है, 13 और 14 फरवरी को विदेशों में भारतीय दूतावास और सरकारी संस्थानों के आसपास बड़े विरोध प्रदर्शन किए जाएंगे, ये लिखा है इसमें। ये भी लिखा है कि 26 जनवरी के लिए जो प्लान तैयार किया गया था पूरी दुनिया और भारत में बिल्कुल वैसा ही हुआ है। इन भोले भाले किसानों को शायद पता भी नहीं है कि इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज और इतना पैसा उनके आंदोलन में आखिर आ कहां से रहा है, और ये उनके हाथ के खिलौने बन चुके हैं, क्योंकि उनका असली मकसद है भारत को कमजोर करना। ग्रेटा थनबर्ग के जिस विवादित ट्वीट के बारे में हमने आपको बताया, वो ट्वीट उन्होंने डिलीट कर दिया। ये है आपकी ताकत। शायद पहली बार ऐसा हुआ होगा, क्या क्रिकेट खिलाड़ी हो, क्या फिल्म कलाकार हो, क्या नेता हो, सारे मतभेदों को भुलाते हुए आज इन सब लोगों ने अपने देश का साथ दिया है और ये जो प्रोपेगेंडा शुरू हुआ था इससे करारा जवाब दिया है। तो कल जो खुलासा किया था डीएनए में, ये जो आपने देखा कल जो खुलासा किया था डीएनए में सुधीर चौधरी ने, वही आज दिल्ली पुलिस ने, यानी दिल्ली पुलिस ने उसी पर मोहर लगा दी है। कल जो जी न्यूज ने टूल किट आपको दिखाया था उसी का जिक्र दिल्ली पुलिस कर रही है, उसी का जिक्र दिल्ली पुलिस ने कहा है कि उसमें बाकायदा किस तरीके से दंगों का पूरा प्लान था, उसमें बाकायदा इस पूरे आंदोलन का प्लान था और इसमें अंतर्राष्ट्रीय साजिश पहले से तय थी, जो कल हमने दिखाया। आज पुलिस ने
उसी पर मोहर लगाई है कि जी न्यूज ने आपको कल दिखाया था रात को कि कैसे इसके लिए एक टूल किट बनाई गई है और विदेशी ताकतों ने यह आंदोलन कैसे हाईजैक कर लिया है। आप सभी को मालूम है दोस्तों कि दिल्ली में फार्मर्स प्रोटेस्ट पिछले कई दिनों से दिल्ली के बॉर्डर्स पे चल रहे हैं। दिल्ली पुलिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का बहुत क्लोज मॉनिटरिंग कर रही है और जैसा आपको पिछले बार भी बताया था कि इस मॉनिटरिंग के दौरान हम लोगों ने सोशल मीडिया के कुछ 300 से ज़्यादा ऐसे अकाउंट्स आइडेंटिफाई किए हैं जिनका दुरुपयोग किया जा रहा था भारत सरकार के खिलाफ सेंटिमेंट्स एक्सप्रेस करने के लिए, किसान एजिटेशन के नाम पे कम्युनिटीज़ के बीच में डिसअफेक्शन स्प्रेड करने के लिए। और इसके बाबत हम लोगों ने किसान जो नेता हैं जो वहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं उनको भी ये बात बताई थी कि कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो इस किसान आंदोलन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और इसी कॉन्टेक्स्ट में दिल्ली पुलिस को सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के कॉन्टेक्स्ट में एक पर्टिकुलर अकाउंट के द्वारा एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया गया जिसका नाम टूल किट है। उस टूल किट को एक पर्टिकुलर खालिस्तानी प्रो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन है, इस के द्वारा इसकी ऑथरशिप दिखाई गई है। और इस डॉक्यूमेंट में एक एक्शन प्लान डेलिनेट किया गया है जिस एक्शन प्लान में ये बताया गया है कि 26 जनवरी के बाद डिजिटल 26 जनवरी और उसके आसपास डिजिटल स्ट्राइक करना है, एक ट्वीट स्टॉर्म करना है 23 जनवरी के ऑनवर्ड्स, एक फिजिकल एक्शन करना है 26 जनवरी को, और फार्मर्स प्रोटेस्ट और जो मार्च 26 जनवरी को होना था उसको या तो ज्वाइन करना है या इसको वॉच करना है कैसे ये दिल्ली में प्रवेश करता है और फिर वापस ये बॉर्डर पे जाता है। इसके लिए लोगों को बताया गया था इस टूल किट के माध्यम से, इसको अपलोड किया गया और फिर कुछ दिनों बाद इसको डिलीट भी कर दिया गया। लेकिन ये हमारे संज्ञान में आया है और अगर आप 26 जनवरी और उसके आसपास के इवेंट्स को देखें तो आपको ये मालूम होगा कि ये बिल्कुल कॉपी कैट बिल्कुल एग्जीक्यूशन था। जिस तरह का प्लान इस डॉक्यूमेंट में है उसी तरह की एक्टिविटीज़ ग्राउंड पे भी दिखाई देती हैं। तो इसका संज्ञान लेते हुए दिल्ली पुलिस ने जो ऑथर्स हैं टूल किट के उनके खिलाफ एक केस दर्ज किया है धारा 124A, 153A, 153 और 120B आईपीसी में, जिसका कि इन्वेस्टिगेशन दिल्ली पुलिस की साइबर सेल द्वारा किया जाएगा। और इसमें किसी को भी हम लोगों ने अभी नेम नहीं किया है, अभी किसी को नेम नहीं किया है। लेकिन यह सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय उस साजिश का खुलासा जिसका जी न्यूज लगातार कल से बात कहता आया है, आज दिल्ली पुलिस ने उसी पर मोहर लगाई है कि वो अंतर्राष्ट्रीय साजिश के हाथों में यह आंदोलन जा चुका है। बाकायदा एक टूल किट के जरिए कैसे इस आंदोलन को निशाना बनाया जा रहा था। राजू राज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। राजू राज, और क्या ऐसे पॉइंट्स थे और दिल्ली पुलिस ने जो खुलासा किया और जो जी न्यूज ने कल भी बताया था कि किस तरीके से फिजिकल स्ट्राइक और ये प्लान, तो क्या ये तो एक्सपोज हो गया, ये एजेंडा कल हमने एक्सपोज कर दिया, ये प्लान तो क्या काफी आगे तक का था। देखिए सचिन, लगातार दिल्ली पुलिस ने जिस तरीके से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, तमाम उन बातों को जिक्र किया और जो धाराएं लगाई गई है, एक तो भी साजिश काफी पहले चल रही थी जब किसानों के साथ दिल्ली पुलिस के साथ में। राजू आपकी आवाज नहीं आ रही, दोबारा मैं आपसे बात करने की कोशिश करूंगा। तो जिस तरीके से राजू राज कह रहे हैं कि लगातार ये खुलासा, जैसे कि लगातार डीएनए में हमने आपको दिखाया, जैसा जैसा टूल किट में लिखा वैसे ही हिंसा हुई, यही दिल्ली पुलिस का कहना है। और दिल्ली पुलिस ने कहा कि बाकायदा हिंसा के लिए, बाकायदा इस आंदोलन के लिए एक तरीके से जैसे एक टूल किट बनाया गया था, एक मेन्यू बनाया गया था कि इस दिन डिजिटल स्ट्राइक करनी, इस दिन फिजिकल स्ट्राइक करनी। प्रेजेंटिंग बी न्यूज़ ऐप अवेलेबल ऑन गूगल प्ले एंड ऐप स्टोर, डाउनलोड इट नाउ।